यहाँ इस लड़की को लाकर बोलती, देखिए सर, मैं आपके लिए एकदम फ्रेश माल लेकर आई हूँ, और इसके पास भेजकर चली जाती है। तब ये लड़का बोलता है, वैसे आपका नाम क्या है? तब लड़की बोलती है, मेरा नाम प्रिया है, और बोलती है ये मेरा पहली बार, लेकिन आपको देखकर लग रहा है कि आप काफी एक्सपीरियंस है। लड़का बोलता है, वह तो हूँ मैं, और मैं रोज नए नए लड़कियों को यहाँ पर लाता रहता हूँ। और बोलता है कि आप केवल बातें ही करते रहोगी कि अपना फेस भी दिखाओगी? तुम लड़की बोलती है, नहीं मेरा पहली बार है, इसीलिए मैं अभी फेस नहीं दिखा सकती। लड़का बोलता है, अरे ये कैसी बात हुई, आपको फेस दिखाना ही पड़ेगा, और जबरदस्ती देखने जाता है। अब आगे जो हुआ देखने से पहले बेटा, अगर तूने मुझे इग्नोर किया तो मैं तेरा सर्वनाश कर दूंगी। इसीलिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, तो तुम्हारा घर धन दौलत से भर दूंगी। तब ये लड़का जैसे ही दुपट्टा हटाता है तो या इसकी बीवी होती है, और इस लड़के को सबक सिखाने के लिए ऐसा की थी।